हे फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं साबूदाना खीर। दिस इज़ नॉट समथिंग दैट आई लव टू मच, ऑल्सो दिस इज़ नॉट समथिंग आई हेट टू मच। इट्स ओके फॉर मी एज आई एम फास्टिंग टुडे। दिस इज़ द फर्स्ट थिंग दैट कम्स टू माई माइंड आफ्टर गाजर का हलवा। तो चलो लेट्स कुक इट।